तो दोस्तों मैंने इनको जो बोर्ड दिया था तो ये आपको चेक करके दिखाएंगे वो ऑन है या नहीं है, बताओ। सर ये बोर्ड ऑन है पूरा, ये आपको मैं चालू करके दिखाता हूँ। तो टच वर्किंग है, पूरा वर्किंग है। तो यानी जो चालू आपको बोर्ड दिया मैंने चालू, आपने चेक कर लिया ये? चालू है सर। अब क्या करना है आपको इसका? इसका डबल डेकर करना है सर। डोल डेकर करना है, ऑन करके दिखाओगे ना? और पूरा आपको दिखाना है स्टेप पे किस तरह से आपको डोल डेकर को करना है, ठीक है ना? तो बोर्ड की कंडीशन हमने देख ली, ओके है, चेक कर भी करा दिया, काम भी करा दिया। सील पैक बोर्ड, सील पैक, ठीक है।
पूरा चालू हो चुका है। अब कंडीशन देख सकते हैं इसकी, प्रॉपर चल रहा है, प्रॉपर सब कुछ ये बार में चालू हुआ है। तो देखा दोस्तों आपने, इन्होंने ये पहली बार में डन किया है। पहली बार क्या, पहले आपने डोल देकर किया था? पहली बार डबल डेकर का इन्होंने पहली बार डोल देकर किया है और पहली बार में ऑन कर दिया। सक्सेस हुआ। तो ये पहली बार में कैसे, ऐसा कैसे हो सकता है कि तुम पहली बार में डोल देकर पहला बोर्ड पहला ही ऑन कर सकते हो? सर आपने ट्रिक्स बताई उसके थ्रू हमने काम करा तभी ओपन हो गया। बिल्कुल सही सुना दोस्तों। इसमें क्या रहता है, आप डोल देकर करते हो, 4 साल से करते हो, 2 साल से करते हो, 6 महीने से करते हो, नहीं हो पा रहा है, तो उसका रीजन यही रहता है कि जो ट्रिक होती है, रैम को कैसे रिवॉल्व करना है, सीपीयू को कैसे रिवॉल्व करना है, सीपीयू का ग्लू कैसे आपको रिमूव करना है, और सीपीयू के पैड जो होते हैं, सिलेंडर होते हैं, उनको कैसे करना है, ये छोटी छोटी ट्रिक होती है कि आपको असेंबली कितना टेम्परेचर रखना है, ऑन करना कितना टेम्परेचर रखना है। अगर वो की सही है, एक्सटेंशन कैसे पकड़नी है आपको रिवॉल्व करते समय, या सीपीयू को कैसे रिवॉल्व करना है आपको, और उसके जो बॉल होती हैं, ड्रम होते हैं, उनको किस तरह से रिवॉल्व करना है, ये अगर हमें ट्रिक पता चल जाए तो हमारा फोन एक बार में होगा। ऐसा नहीं है कि हम पहले 2-4 फोनों पर प्रैक्टिस करेंगे उसके बाद होगा। ये इन्होंने पहला फोन किया है और पहले ही फोन पे इनका डन हुआ है, सक्सेस हुआ है। अच्छा, बोर्ड कहाँ से मिला था आपको? ये आपने दिया सर, बिल्कुल फ्रेश बोर्ड दिया था। तो ये तो क्या हुआ था ना डोल देकर इसका पहले से? डबल डेकर नहीं किया था, नहीं किया, आपने फ्रेश बोर्ड दिया था, पूरा फ्रेश बोर्ड दिया था इनको। स्टील भी इन्होंने अपने हाथ से निकाली थी। अब कैसा फील हो रहा है? सर अब फील हो रहा है अलग ही लग रहा है ना कि पहला फोन पहला डोल देकर जब हम करते हैं ना, पहली बार हम डोल देकर कर रहे हो, पहला ही सेट हमारे हाथ से ऑन हो जाता है। अच्छा, मैंने इसमें सीपीयू रिवॉल्व किया, रैम रिवॉल्व की? नहीं मैंने अपने हाथ से करा, बिल्कुल नहीं किया मैंने कटिंग करा पूरा। यानी पूरा प्रोसेस ऐसा इन्होंने किया। ऐसा कई बार ऐसा होता है कि इसमें मैं करके दे देता हूँ और इनके हाथ से लगवा दिया, डन करा दिया, बाद में उनका नाम लगा दिया कि इन्होंने किया। अपने हाथ से करा। तो जो हमारा नेक्स्ट बैच रहेगा दोस्तों, आप उसमें ज्वाइन कर सकते हो। इसी तरह से आप लाइव सेट कर सकते हैं, देख सकते हैं लाइव किया इन्होंने। आपको पूरी इसकी फुल वीडियो मिलेगी, फुल वीडियो आप देख रहे हैं, इन्होंने पूरा प्रोसेस अपने आप ही किया है। क्योंकि जब पूरी वीडियो देखोगे, जब आपको पता लगेगा हाँ इन्होंने किया है, किसी और ने किया है, पूरा 100% सक्सेस हुआ है। तो आपको भी ज्वाइन करना हुआ है, अगर आपको भी ज्वाइन करना तो नंबर स्क्रीन पर दिया हो, उस पर कॉल करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। 2 लाइन क्या बोलना चाहेंगे आप? यही कहना चाहूँगा, आप इसमें सबसे ज्वाइन कर सकते हैं और किसान सबसे सीखते हैं, आगे ट्रिक देते हैं।